हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल मेडिको मैम। आज का हमारा जो वीडियो का टॉपिक है वो है एब्डोमिनल एग्जामिनेशन। एब्डोमिनल एग्जामिनेशन कैसे किया जाता है, इसके कौन कौन से स्टेप हैं वो हम इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो इसमें जो स्टेप्स हैं वो है इंस्पेक्शन, ऑस्कल्टेशन, पैल्पिटेशन और परकशन। ये 4 स्टेप्स होते हैं एब्डोमिनल एग्जामिनेशन करने के। इसके जो सीक्वेंस है वो जो जनरल एग्जामिनेशन करते हैं उससे थोड़ा सा अलग है। इसमें हम क्या करते हैं, ऑस्कल्टेशन पहले करते हैं और पैल्पिटेशन और जो परकशन है उसको बाद में किया जाता है। वो क्यों करते हैं? क्योंकि परकशन और पैल्पिटेशन करने से क्या होता है कि जब बाद में ऑस्कल्टेशन करेंगे तो उसके जो बाउल साउंड हैं उसमें क्या आ सकता है, डिफरेंस आ सकता है या डिस्टर्बेंस हो सकता है। इसलिए एब्डोमिनल एग्जामिनेशन करने का जो सीक्वेंस है वो इस तरह से होता है। तो हम एक एक स्टेप को इस वीडियो में डिटेल से देखने वाले हैं, तो वीडियो में आप लास्ट तक ज़रूर बने रहें। आपकी जो भी क्वेरीज़ हैं आप कमेंट्स बॉक्स में जाकर के कमेंट्स कर सकते हैं। आई विल ट्राई टू सॉल्व योर क्वेरीज़। वैसे तो मैंने इस वीडियो में आपकी जितनी भी क्वेरीज़ होंगी उस सबको सॉल्व करने की कोशिश करी है। फिर भी अगर आपकी कोई क्वेरीज़ है तो यू आर फ्री टू कमेंट इन कमेंट बॉक्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का हमारा वीडियो। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं इंट्रोडक्शन कि एब्डोमिनल एग्जामिनेशन हम करेंगे उससे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि पेट में या स्टोमक में कौन सा ऑर्गन कहाँ पर लोकेटेड है। जब तक आपको ये पता नहीं होगा आप एब्डोमिनल की जांच नहीं कर सकते कि किस और प्लेस पर कौन सा ऑर्गन लोकेटेड है, क्योंकि जब आप एग्जामिनेशन करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि कौन से ऑर्गन से रिलेटेड उसमें प्रॉब्लम आ रही है। तो इसको जानने के लिए सबसे पहले हमें ये जानना ज़रूरी है कि कौन सा ऑर्गन कहाँ पर सिचुएटेड है। तो इसके लिए हम क्या करते हैं, जो एब्डोमिनल है उसको हम 9 रीजन में क्या करेंगे, डिवाइड करेंगे। जैसा कि आपको इस फिगर में दिख रहा है, इसके हम 9 रीजन डिवाइड कर लेते हैं। फर्स्ट है राइट हाइपोकॉन्ड्रियक रीजन है, इसके बाद है एपिगैस्ट्रिक रीजन, लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रियक है, फिर राइट लंबर है, अम्बलाइकल रीजन है, फिर लेफ्ट लंबर, फिर राइट इलाइक और हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन और इसमें लेफ्ट इलाइक रीजन। इस तरह से हम क्या कर सकते हैं, एब्डोमेन को 9 रीजन में डिवाइड कर दिया। अब हर रीजन में क्या होता है, कुछ ऑर्गन्स सिचुएटेड होते हैं, स्थित होते हैं। कौन कौन से होते हैं? जैसे राइट हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन है तो इसमें लीवर है, लीवर हो गया, गाल ब्लैडर हो गया, ठीक है, राइट किडनी हो गई और स्मॉल इंटेस्टाइन हो गई। ये ऑर्गन इसमें सिचुएटेड होते हैं। हम राइट की तरफ ही देखते हैं। राइट के बाद जैसे ही राइट हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन है उससे नीचे क्या आ गया, राइट लंबर आ गया। राइट लंबर में क्या हो गया, गाल ब्लैडर है, लीवर है और राइट कॉलन पाया जाता है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कौन से रीजन में कौन से ऑर्गन स्थित हैं। फिर राइट इलाइक में है अपेंडिक्स और सीकम हो सकता है। अगर किसी व्यक्ति के पेन कहाँ पर होता है, राइट इलाइक में हो रहा है तो उसमें क्या हो सकता है, अपेंडिक्स का पेन हो सकता है। इसके बाद है मिडिल का जो पोर्शन है उसमें आप देख सकते हैं जो नेवल होती है, नाभि होती है हमारी, उसके ऊपर का जो पार्ट है उसको बोलते हैं एपिगैस्ट्रिक रीजन। इसमें स्टोमक है, लीवर है, पेनक्रियाज है, ड्यूडेनम है, स्प्लीन है और एड्रिनल ग्लैंड्स हैं। ये ऑर्गन पाए जाते हैं। तो यहाँ पर अगर पेन हो रहा है किसी व्यक्ति को तो इन ऑर्गन से रिलेटेड हो सकता है। अम्बलाइकल रीजन में अगर पेन हो रहा है तो अम्बलाइकल से रिलेटेड है। पार्ट्स क्या होते हैं वहाँ पर, स्मॉल इंटेस्टाइन होती है और ड्यूडेनम पाई जाती है। नेक्स्ट है इसका हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन। हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन में यूरिनरी ब्लैडर, इससे रिलेटेड पेन हो सकता है और सिग्मोइड कॉलन से रिलेटेड हो सकता है और फीमेल में जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन होता है उससे रिलेटेड क्या हो सकता है, पेन हो सकता है। नेक्स्ट जो इसका पार्ट है वो है, अब हम चलते हैं लेफ्ट में। लेफ्ट में इसमें लेफ्ट हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन है, इसमें स्प्लीन पाई जाते हैं। स्प्लीन से रिलेटेड पेन हो सकता है, कॉलन से रिलेटेड और पेनक्रियाज और लेफ्ट किडनी से रिलेटेड पेन हो सकता है। अगर व्यक्ति हमें इस तरह से इंडिकेट करता है कि मेरे राइट में दर्द हो रहा है, लेफ़्ट में हो रहा है, तो हम उसको क्या कर सकते हैं, ये जो 4 स्टेप्स हैं उनको अप्लाई करके हम उसके पेन को डायग्नोस कर सकते हैं।
लेफ्ट नंबर है, लेफ्ट नंबर में क्या हो सकता है, डिसेंडिंग कॉलन हो सकती है, लेफ्ट किडनी होती है, ठीक है, लेफ्ट किडनी का कुछ पार्ट होता है। लेफ्ट इलाइक में हो सकता है आपके डिसेंडिंग कॉलन, ठीक है, और नीचे और है इसमें सिग्मोइड कॉलन हो सकते हैं, ये ऑर्गन सिचुएटेड होते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आपको ये समझ में आ गया है कि किस तरह से हम स्टोमक को कितने पार्ट्स में डिवाइड करते हैं, 9 रीजन में डिवाइड करते हैं। तो सबसे पहले आप ये अच्छी तरह से जान लें कि कौन से रीजन में कौन सा ऑर्गन स्थित है। उसके बाद ही हम जो स्टेप्स हैं, 4 स्टेप्स हैं, उनको अप्लाई करके क्या करेंगे, डायग्नोस करने की कोशिश करेंगे। नाउ अब हम देखते हैं, सबसे पहले जो स्टेप है वो है इंस्पेक्शन। इंस्पेक्शन का मतलब क्या होता है कि निरीक्षण करना, किसी चीज़ को देख करके हम क्या करते हैं, उसका पता लगाते हैं कि इसमें कौन सा डिजीज़ या कौन सी इसमें प्रॉब्लम हो सकती है। तो इंस्पेक्शन में हम बिना टच किए हुए स्टोमक को क्या करते हैं, देखते हैं, निरीक्षण करते हैं। तो सबसे पहले उसमें देखते हैं शेप, जो स्टोमक है उसकी शेप किस तरह से है। नॉर्मली जो स्टोमक होता है वो क्या होता है, फ्लैट होता है, ठीक है। और नेक्स्ट है, अगर स्टोमक स्केफॉइड है, ठीक है, स्केफॉइड का मतलब क्या होता है कि फ्लैट आपको फर्स्ट फिगर में दिख रहा है इस तरह से, जैसे इस तरह से क्या है, फ्लैट है, तो वो सिमेट्रिकल है और नो बल्जिंग है, किसी भी तरह की इसमें स्वेलिंग नहीं है, तो ये नॉर्मल कंडीशन में देखने को मिलता है। इसके बाद अगर स्केफॉइड है, स्केफॉइड में मतलब ये जो रिब्स है वो ऊपर उठी रहती है और स्टमक जो एब्डोमेन है वो बिल्कुल ही नीचे धंसा रहता है, तो वो कौन सी कंडीशन में देखने को मिलता है, माल न्यूट्रिशन है, डिहाइड्रेशन की कंडीशन है, या फिर बाउल डिजीज़ हो रखी है किसी को, तो उसमें स्केफॉइड एब्डोमेन दिखाई देगा। नेक्स्ट है डिस्टेंट, ठीक है। डिस्टेंस किसको बोलते हैं कि मतलब पेट क्या है आपका, ये फूला हुआ है यहाँ से। तो ये किन किन कंडीशंस में हो सकता है, तो इसमें हम देखेंगे जो इसके डिस्टेंस जो एब्डोमेन है वो आपको देखने को मिल सकता है, जैसे जर्नलाइज एब्डोमिनल डिस्टेंशन होता है, मतलब जर्नली किस किस में देखने को मिलता है, तो एक होता है लोकलाइज। लोकलाइज मतलब एक पर्टिकुलर प्लेस पर ही एब्डोमेन क्या मिलेगा, फूला हुआ दिखाई देगा। तो जर्नलाइज जो एब्डोमिनल डिस्टेंशन है वो आपको ध्यान रखने 5F है, उस कंडीशन में एब्डोमिनल क्या हो, फूला हुआ दिखाई देगा, जैसे कि फ्लूइड भरा हुआ है या तो, ठीक है। कुछ केसेस में क्या हो जाता है, फ्लूइड भर जाता है, तो उस समय में पेट कैसा फूला हुआ दिखाई देता है। नेक्स्ट है फ्लैटस है, ठीक है, उसमें क्या किसी भी तरह की अगर कोई गैस आ गई है तो इसकी वजह से भी पेट फूला हुआ दिखाई देगा। फैट है, अगर उसमें फैट डिपॉजिट है तो भी पेट फूला हुआ दिखाई देगा। और फीटस है उस कंडीशन में। और एक और है फिसिस, मतलब फिसिस मटेरियल है, स्टूल है, ठीक है, तो वहाँ पर कोई फंसा हुआ है फिसिस का पार्ट, तो उसकी वजह से भी जैसे क्या बोल सकते हैं, उसमें जैसे कॉन्स्टिपेशंस हो गया तो फिसिस क्या हो जाते हैं वहाँ पर ट्रैप्ड हो जाते हैं, एक तरीके से रुक जाते हैं, तो उस कंडीशन में भी पेट की जो कंडीशन है वो कैसी दिखाई देगी, डिस्टेंशन दिखाई देगी, पेट फूला हुआ दिखाई देगा। तो ये 5 कंडीशन है जो आपको ध्यान में रखिए, इस कंडीशन में पेट फूला हुआ दिखाई देता है। ये हम जो पढ़ रहे हैं वो क्या है, एक तरीके से इंस्पेक्शन है, देखकर ही हम पता चला रखें कि इसमें क्या प्रॉब्लम हो सकती है, केवल पेट के शेप को देख करके। इसके बाद है जो जर्नलाइज है, जर्नलाइज हम देखें, लोकलाइज जो डिस्टेंशन है वो किस में आता है, जैसे ऑर्गेनोमेगेली, मतलब कोई भी ऑर्गन है वो क्या होता है, फूल रहा है, बड़ा हो रहा है, तो उस कंडीशन में भी क्या होता है, पेट फूला हुआ दिखाई देता है। जैसे हिपेटोमेगली मतलब कि जो लीवर है वो कैसे दिखाई देगा, लार्ज दिखाई देगा। नाउ अब हम देखते हैं कलर ऑफ एब्डोमिनल। एब्डोमिनल में किसी तरह का कोई कलर है, ठीक है, तो उसको भी देख करके हम पता लगा सकते हैं कि इसमें ये प्रॉब्लम हो सकती है। जैसे कि इस फिगर में आपको दिख रहा है, जैसे पेरी अम्बलाइकल डिस्कलरेशन, मतलब कि इसमें जो अम्बलाइकल है उसके चारों तरफ आपको इस तरह से क्या दिखाई देगा, डिस्कलरेशन दिखाई देगा, और वो किस में दिखाई देगा, पैनक्रियाटिस में, ठीक है। पैनक्रियाज में किसी भी तरह का इन्फ्लामेशन हो गया तो उस कंडीशन में आपको ये प्रॉब्लम दिखाई देगी। इस डिस्कलरेशन को भी देख करके हम पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट अब है
कलर में ही हम देखेंगे। इस तरह के अगर स्कार मिलते हैं, इसको बोलते हैं लीनियर मार्क्स। ये देखने को मिलते हैं प्रेगनेंसी में, ठीक है। कोई गर्भवती महिला है तो उसमें इस तरह के मार्क्स देखने को मिलते हैं। इसके बाद है नेक्स्ट, इस तरह के मार्क्स अगर दिखाई देते हैं पर्पल कलर के, इसको पर्पल स्ट्राइप बोलते हैं, ये होता है कुशिंग सिंड्रोम में। कुशिंग सिंड्रोम एक डिजीज़ होती है, उसमें इस तरह के मार्क्स पेट में दिखाई देते हैं। फिर है इस तरह का अगर मार्क्स दिखाई देते हैं, इसको बोलते हैं लीनियर निग्रा, और ये प्रेगनेंसी में दिखाई देता है। इस तरह की क्या होती है, लाइन दिखाई देती है, ठीक है, स्टमक में, तो उसमें प्रेगनेंसी की कंडीशन में ये दिखाई देती है। नेक्स्ट है कलर में ही हम देखेंगे, इस तरह का अगर कोई स्कार दिख रहा है एब्डोमेन पर, तो वो हो सकता है प्रीवियस सर्जरी। व्यक्ति में क्या हो सकता है, पहले किसी प्रकार की कोई सर्जरी हुई है, जैसे एलएस हो गया, अपेंडिक्स का ऑपरेशन हो गया, तो उसमें इस तरह के क्या दिखाई देते हैं, स्कार दिखाई देते हैं। तो ये जो कंडीशन थी वो हमने देखी थी केवल उसके कलर को देखकर। हम अभी इस इंस्पेक्शन ही पढ़ रहे हैं कि इंस्पेक्शन में हमने देखा एब्डोमेन का शेप देखा, उसके जो एब्डोमेन है उसके शेप को देख करके हम पता लगा सकते हैं कि इसमें कौन सी प्रॉब्लम हो सकती है। इसके बाद है कि एब्डोमेन में किसी भी तरह का कोई कलरेशन आ रहा है, डिसकलरेशन आ रहा है, तो उसको देख करके हम डिजीज़ का क्या कर सकते हैं, डायग्नोस करते हैं। इसके बाद है अम्लाइकल, ठीक है, अम्लाइकल है नाभि, उस पे भी क्या होता है, उसको भी देख करके हम ये पता लगा सकते हैं कि कौन सी बीमारी इसमें हो सकती है। जैसे नॉर्मल जो अम्लाइकल होती है वो इस तरह से इन्वर्टेड होती है। अगर अम्लाइकल इन्वर्टेड नहीं हो, ठीक है, नॉर्मल इन्वर्टेड होती है, अंदर की तरफ धसी रहती है, जैसे कि ये नॉर्मल अम्लाइकल है। इसके बाद नेक्स्ट होती है इवर्टेड, इवर्टेड मतलब ऊपर की उठी हुई। इसके बाद है हर्निया, हर्निया में भी एक पार्ट में क्या हो सकता है, वो पार्ट ऊपर आ जाता है। हर्निया मतलब क्या होता है कि जो इंटेस्टाइन होती है या एब्डोमेन के अंदर के जो ऑर्गन होते हैं वो किसी दूसरे ऑर्गन में क्या हो जाते हैं, फंस जाते हैं। इससे वो ऑर्गन क्या हो जाता है, बाहर की तरफ दिखाई देने लग जाता है, ठीक है। उसकी जो वो हो जाती है, एब्डोमिनल की जो वॉल होती है वो बहुत ज़्यादा थिन हो जाती है, और उसको क्रॉस करते हुए वो ऑर्गन बाहर की तरफ क्या हो जाता है, दिखाई देते हैं। नेक्स्ट है नोड, नोड भी दिखाई देते हैं कई बार एब्डोमिनल में। तो ये क्या हो सकता है कि मैस्टाइटिस तो नहीं है एब्डोमिन, किसी भी एब्डोमिन अगर किसी प्रकार को कोई कैंसर वगैरह है तो उसमें नोड की कंडीशन दिखाई देती है। अब आता है अपना जो इम्पोर्टेंट पार्ट है उसका एब्डोमिनल एग्जामिनेशन का, वो है ऑस्कल्टेशन। ऑस्कल्टेशन क्या होता है, बहुत इम्पोर्टेंट टॉपिक है, ध्यान से आप इसको सुनना। ऑस्कल्टिंग क्या होता है, ऑस्कल्टिंग बिफोर परकशन एंड पैल्पिटेशन ensure that we are listening to undisturbed बाउल साउंड। मैंने आपको ये पहले भी बता दिया कि जो ऑस्कल्टेशन करते हैं हम एब्डोमिनल एग्जामिनेशन में, वो क्या करते हैं, परकशन और जो पैल्पिटेशन है उससे पहले किया जाता है। क्यों किया जाता है, ताकि जो बाउल साउंड है उसमें किसी भी प्रकार कोई भी डिस्टर्बेंस ना हो। और इसको करने के लिए किससे करते हैं, स्टेथोस्कोप है उससे क्या है, इसको किया जाता है। इसको क्लॉकवाइज क्या करते हैं, जो एब्डोमेन के रीजन है, ठीक है, उसमें क्लॉकवाइज इसको ऑस्कल्ट करके और उसकी बाउल साउंड है उसको सुना जाता था। ऑस्कल्टेशन में हम क्या क्या चीज़ें सुनते हैं, बाउल साउंड सुनते हैं। सबसे पहले बाउल साउंड में क्या होता है, नॉर्मली जो बाउल साउंड होती है वो 7 से 75 पर मिनट होती है। 7 से 35 बाउल साउंड 1 मिनट में सुनाई देती हैं। अगर बाउल साउंड क्या होती है, इससे इंक्रीज हो रही है, बढ़ रही है, तो वो किस में हो सकती है, इंटेस्टाइन ऑब्स्ट्रक्शन आ गया है उसमें किसी भी तरह का, या फिर डायरिया हो गया है, या फिर लेग्जेटिव ले रहा है किसी भी तरह का, ठीक है। तो उस कंडीशन में बाउल साउंड क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है। अगर आपको कोई बाउल साउंड, हम कैसे कहेंगे कि बाउल साउंड नहीं हो रही है, तो इसके लिए क्या करना है, 3 मिनट तक कंटिन्यूअस बाउल साउंड को ऑस्कल्ट करना है, सुनना है। अगर उस कंडीशन में भी किसी भी तरह की कोई बाउल साउंड सुनाई नहीं दे रही है, तब हम कह सकते हैं कि इसमें बाउल साउंड नहीं है।
ठीक है, 3 मिनट तक हमें सुनना है। वैसे तो नॉर्मली 1 मिनट तक ही सुना जाता है, उसमें जो नॉर्मल आती है वो 7 से 35 तक आती है। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि बाउल साउंड इसमें नहीं आ रही तो आपको 3 मिनट तक बाउल साउंड सुननी है। इसके बाद आप ऑस्कल्टेशन में ही जो दूसरी चीज़ है वो है ब्रूट। ब्रूट क्या होती है? ब्रूट होती है ऑडिबल वेस्क्यूलर साउंड रिसेम्बलिंग हार्ट मर्मर। जो हार्ट की जो मर्मर होती है, हार्ट जो मर्मर की ध्वनि सुनाई देता है, उसी तरह क्या होता है कि जो एब्डोमिनल है उसमें इस तरह की क्या होता है साउंड सुनाई देती है, उसको बोलते हैं ब्रूट। ये कितने तरह के होते हैं, इसका जो वीडियो है वो भी मैं आपको बताने वाली हूँ कि इसमें किस तरह से बाउल साउंड सुनी जाती है, किस तरह से ब्रूट सुनी जाती है। सबसे पहले इसमें रीनल आर्टरी ब्रूट होती है। रीनल आर्टरी ब्रूट कहाँ होती है? 2.5 सेंटीमीटर अबाउ एंड लेटरल टू अम्बलाइकल। अम्बलाइकल से 2.5 सेंटीमीटर ऊपर और लेटरल की साइड में होती है, जिसमें रीनल आर्टरी ब्रूट होती है। एब्डोमिनल जो एरोटा ब्रूट होती है वो एपिगैस्ट्रिक होती है इन द मिडिल लाइन। मिडिल लाइन पर जो एपिगैस्ट्रिक रीजन है तो वहाँ पर एब्डोमिनल एरोटा ब्रूट सुनाई देती है, और उसकी जो आवाज़ होती है वो कैसी होती है? हार्ट की मरमर की जैसी साउंड सुनाई देती है। इसको आप स्टेथोस्कोप से ही क्या कर सकते हैं, इसको सुन सकते हैं। नेक्स्ट है इलियक ब्रूट होती है, वो 2.5 सेंटीमीटर बिलो होती है, लेटरल टू अम्बलाइकल। अम्बलाइकल होती है उससे क्या होती है 2.5 सेंटीमीटर नीचे, और फिर लेटरल की तरफ जाएंगे हम कितनी 2.5 सेंटीमीटर। नेक्स्ट होती है हिपैटिक ब्रूट। हिपैटिक ब्रूट होती है हिपैटिक रीजन में, ठीक है। इस तरह से ये ब्रूट होती है। ब्रूट आपको समझ में आएगी क्या होती है? हार्ट की जो मरमर साउंड होती है उसी तरह से कि जो एब्डोमिनल है उसमें भी क्या होता है, एक तरह की मरमर की साउंड सुनाई देती है। और कहाँ होती है? 4 रीजन्स में होती है जो मैंने आपको बता दिया है। रीनल आर्टरी ब्रूट है, एब्डोमिनल एरोटा है, इलियक ब्रूट है और हिपैटिक ब्रूट है। और कहाँ कहाँ है उसको भी मैंने यहाँ पर डिस्क्राइब कर दिया। इसके साथ साथ ही मैं आपको इसका जो वीडियो है वो भी अभी प्रोवाइड करवा दूँगी, उसको देखकर भी आप आसानी से इसको समझ सकते हैं ना। अब आता है पैल्पिटेशन। पैल्पिटेशन क्या होता है? पैल्पिटेशन होता है, अब इसको हम क्या करते हैं, हैंड से प्रेशर करके क्या करते हैं, ऑर्गन में किस तरह का उसमें शेप है उसकी, किस तरह से वो मूवमेंट है उसका, तो वो देख करके हम क्या करते हैं उसका पता लगाते हैं किसी भी तरह की एब्डोमिनल में कोई डिस्टेंशन तो नहीं हो रहा है। जैसे प्लेस द फ्लैट ऑफ द हैंड ऑन द एब्डोमिनल एंड अप्लाई फ्रॉम स्टेडी प्रेशर। एब्डोमिनल में क्या करते हैं, हैंड को हम अप्लाई करते हैं एब्डोमिनल पर, और एक प्रेशर क्या करते हैं अप्लाई किया जाता है। अब जो इसमें जो हम पैल्पिटेशन करते हैं वो 2 तरह का होता है। एक होता है लाइट पैल्पिटेशन और एक होता है डीप पैल्पिटेशन। लाइट में तो हम क्या करते हैं सिंपल ही, जैसा कि आपको फिगर में दिख रहा है, इसको सिंपल में प्रेस करके फिंगर से और देखते हैं ऑर्गन की टेंडरनेस, मासेज और रिजिडिटी कैसी है उसकी। और डीप जो पाल्पिटेशन है उसमें इस तरह से किया जाता है, ठीक है, दोनों हाथों से इसको प्रेस करके नहीं, और उसकी टेंडरनेस, मास और एनलार्जमेंट ऑर्गन को देखा जाता है कि कोई ऑर्गन कितना एनलार्ज या बड़ा हो रहा है, ठीक है। तो ये हो गया इसका पैल्पिटेशन। नेक्स्ट है अब इसका परकशन। परकशन की जो प्रोसेस है वो किस तरह से होती है? इसमें क्या करते हैं, प्लेस द फ्लैट ऑन वन हैंड ऑन द एब्डोमिनल एंड देन टैप विथ अदर। इस तरह से क्या करते हैं, जैसे कि आपको फिगर है, इसमें हम इस तरह से फिंगर को एब्डोमिनल पर रखा जाता है यहाँ पर, और दूसरी फिंगर से इसको इस तरह से टैप करते हैं, और इस तरह से उसको क्या करते हैं, उसमें जो साउंड है वो सुनाई देती है, डल साउंड सुनाई देती है, टिम्पैनिक साउंड सुनाई देती है। जो डल साउंड सुनाई देगी वहाँ पर क्या हो सकता है, फ्लूइड का इसमें एक्यूमुलेशन हो सकता है। अगर जहाँ पर फ्लूइड है, ठीक है, वहाँ पर आपको डल साउंड सुनाई देती है, और अगर वहाँ पर क्या है, कोई ऑर्गन है, ठीक है, तो वहाँ पर टिम्पैनिक जो साउंड है वो सुनाई देती है, ठीक। इस वीडियो में हम केवल इसकी थ्योरी देखेंगे। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको इसका वीडियो प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगी। तो आज का हमारा वीडियो यहीं तक। आज का वीडियो आपको कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।